أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد برادران اسلام اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جن واقعات کی طرف اشارہ کیا اسی میں سے ایک عظیم واقعہ اسراء اور معراج کا ہے۔ اسراء کہتے ہیں رات میں چلنے کو، اور معراج کہتے ہیں آسمان کی طرف نبی علیہ السلام کے سفر کو۔ نبی علیہ السلام مکہ المکرمہ سے بیت المقدس کی طرف لے جائے گئے، اس کو اسراء کہا جاتا ہے۔ اور بیت المقدس سے آپ نے آسمانوں کی سیر کی، انبیاء سے ملاقاتیں کی، اس کو معراج کہا جاتا ہے۔ یہ جو واقعہ ہے رات کے ایک حصے میں واقع ہوا، رات کے ایک حصے میں پیش آیا، اسی کی طرف اللہ تعالیٰ نے اشارہ کیا، سبحان الذی اسرا بعبدی لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حولہ، کہ پاک ہے وہ ذات جو رات کے ایک حصے میں اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے جاتی ہے، اور رات کے اسی حصے میں آپ نے آسمانوں کی بھی سیر کی، ساری چیزوں کا مشاہدہ کیا، اور پھر آپ مکہ واپس بھی آ گئے۔ رات کے ایک حصے میں سفر کرنا، لے جانا اور ساری چیزوں کا مشاہدہ کرنا، پھر واپس آنا، ایک ایسا واقعہ جو اللہ کی طرف سے ایک معجزہ تھا، ایک آیت تھی، اور صرف وہی مان سکتا تھا جس کو اپنے نبی پر ایمان ہو، یقین ہو۔ نبی علیہ السلام نے جب یہ واقعہ ہو جانے کے بعد آپ نے خبر دی تو لوگوں کا بیان ہے، راوی کہتے ہیں کہ جب آپ بتا رہے تھے کہ میں رات کے ایک حصے میں فلاں فلاں چیزوں کو دیکھ کر آسمان کی سیر کر کے اسی حصے میں واپس آیا ہوں، تو راوی کہتے ہیں کہ کسی نے اپنے ہاتھ کو اپنے ٹھڈی پر رکھ لیا، تعجب کا اظہار کرتے ہوئے، کوئی تالی بجانے لگا، کوئی آواز اور سیٹی بجانے لگا، تعجب کا اظہار کرتے ہوئے کہ یہ کیسے ممکن ہے۔ انہیں سننے والوں میں سے ابو جہل بھی تھا۔ ابو جہل نے سوال کیا، نبی علیہ السلام سے پوچھا کیا یہ ساری چیزیں رات کے ایک حصے میں واقع ہوئی، پیش آئیں؟ تو نبی علیہ السلام نے کہا کہ ہاں، رات کے ایک حصے میں پیش آئیں۔ تو نبی علیہ السلام کے زبان سے سننے کے بعد ابو جہل سے اس ڈر سے کہ کہیں آپ اپنی بات سے مکر نہ جائیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ نے سنا کہ آپ جس پر ایمان لاتے ہیں، آپ جس رسول کو مانتے ہیں، انہوں نے کیا دعویٰ کیا ہے، کیا کہا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا، پوچھا کہ میرے نبی، میرے رسول نے کیا کہا ہے؟ کہا ان کا یہ بیان ہے، یہ دعویٰ ہے کہ رات کے ایک حصے میں وہ مکے سے بیت المقدس گئے، وہاں سے آسمانوں کی سیر کی، اور پھر واپس بھی آ گئے۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا، پوچھا اوقال ذلک، کیا میرے نبی علیہ السلام کی زبان سے یہ الفاظ ادا ہوئی ہے؟ کیا انہوں نے ایسے کہا ہے؟ کیا یہ ان کا دعویٰ ہے؟
तो कहा कि हाँ तुम्हारे नबी ने ऐसे कहा है, उनके जबान से मैंने सुना है। तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला उन्होंने फरमाया, कहा कि अगर उन्होंने ऐसा कहा, ऐसा दावा किया, तो वो अपनी बात में, अपने दावे में सच्चे हैं और मैं उन पर ईमान लाता हूं, मैं उनकी तस्दीक करता हूं। इसमें तस्दीक की क्या ताज्जुब की बात है, इससे बड़ी चीज मैं उस पर भी ईमान लाता हूं। एक लम्हे में जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आसमान से वही लेकर आपके पास आते हैं और अल्लाह का पैगाम पहुंचाते हैं। जब मैं इसकी तस्दीक करता हूं तो इसमें कौन सी ताज्जुब की बात है, उसको मान लिया तो इसको मानने में मुझे कोई तामुल नहीं, कोई तरद्दुद नहीं, कोई शक शुबा नहीं, मैं इसको मानता हूं, तस्लीम करता हूं, ईमान लाता हूं। वहीं पर अल्लाह ताला ने आपको लकब दिया सिद्दीक का। यह लकब किसकी तरफ से, अल्लाह की तरफ से मिला। किसको, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को, बिला तरद्दुद, बिला तअम्मुल नबी अलैहिस्सलाम की बात पर ईमान लाने वाले, तस्लीम करने वाले। ये मुसलमान का ईमान होना चाहिए, यकीन होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो भी अपने नबी को खबर दी है और नबी की जबान से जो भी अदा होता है उसमें जरा बराबर भी ईमान लाने में किसी मुसलमान को शक व शुबा नहीं होना चाहिए, तरद्दुद नहीं होना चाहिए। नबी अलैहिस्सलाम ने इस सफर में बहुत सारी चीजें आपने देखी, सारी चीजें तो बयान नहीं की जा सकती। सही मुस्लिम के एक रिवायत मैं आपके सामने रखूंगा, अल्लाह ताला ने बहुत सारी चीजें दी, जो चीजें आपको अता की गई, दी गई, उनमें से एक चीज सलात, पांच अवकात की नमाज को अल्लाह ने फर्ज किया। उलमा कहते हैं कि बहुत सारे फराइद नाजिल हुए, जक़ात, रोज़ा, हज, बहुत सारे फराइद आए, लेकिन नमाज फर्ज करने के लिए अल्लाह ताला ने अपने नबी को अपने पास बुलाया। जक़ात का फरीदा लेकर जिब्रील अमीन आए, सियाम का फरीदा लेकर जिब्रील अमीन आए, लेकिन जब नमाज फर्ज करने की बारी आई तो अपने नबी को अल्लाह ने अपने पास बुलाया और बगैर जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम के वास्ते के अल्लाह ताला ने नमाज को फर्ज करा। इब्तिदा में 50 अवकात की नमाज थी। मूसा अलैहिस्सलाम के पास से गुजर होता है तो मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैंने बनू इसराइल को आजमा लिया, वो अल्लाह के आकामात को मानते नहीं थे, अमल नहीं करते थे, आपकी उम्मत भी 50 अवकात की नमाज अदा नहीं कर पाएगी, आप रब के पास जाइए, उसमें कुछ तकफीफ का मुतालबा कीजिए। नबी अलैहिस्सलाम वापस जाते हैं, तकफीफ मांगते हैं, अल्लाह कम कर देता है। ये मुराजा बार बार होता है, यहां तक के 5 अवकात की नमाज बाकी रह जाती है। जब 5 अवकात की नमाज का फरीदा लेकर आप वापस आ रहे थे, आसमान से निदा आती है, आवाज लगाई जाती है कि मैंने अपने बंदों पर 5 अवकात की नमाज को फर्ज किया है। अगरचे ये फरीदे में, अमल में 5 हैं, लेकिन सवाब और अजर अगर कोई बंदा अदा कर ले 50 अवकात की नमाज का, 50 नमाजों का मैं सवाब अपने बंदों को अदा करूंगा, दूंगा। मेरे दोस्तों आप अंदाजा लगाए, अल्लाह ने कम कर दिया नमाजें, बंदा अदा करता है 5 नमाजें, लेकिन सवाब कितनी नमाजों का, 50 नमाजों का। ये अल्लाह का एहसान है इस उम्मत पर, अल्लाह का एहसान है अपने बंदों पर कि अगर नमाज 5 अवकात की अदा कर ले तो हर नमाज की 10 नमाजों का सवाब अल्लाह ताला अपने बंदों को अता करेगा, देगा। और उसी रिवायत के अल्फाज हैं कि अल्लाह ताला ने जो तोहफा इस उम्मत के अफराद को अता किया, दिया, ख्वातीन सूरतुल बकरा के सूरह बकरा की आखिरी दुआएं थी, आखिरी दुआएं थे मेराज के मौके पर अल्लाह ताला ने अता किया, नबी अलैहिस्सलाम को दिया। आखिरी दुआएतों में क्या है, बंदों के लिए तकलीफ है, आसानी है। क्या तकलीफ, क्या आसानी, इब्तिदा में आयतें नाजिल हुई, आयतें उतरी कि बंदे जो कुछ
अपनी जबान से जाहिर करते हैं और जो कुछ अपने दिलों में छुपाते हैं अल्लाह हर एक का हिसाब लेगा, अल्लाह हर एक का मुहासबा करेगा। जब ये आयतें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा पर तिलावत की तो सहाबा पर बड़ा शाम गुजरा कि अल्लाह ताला अगर हर चीज का मुहासबा करे, वो भी जो बंदा सोचता है, जो बंदा अपने दिल में छुपाता है, अगर उसका भी मुहासबा करे तो बड़ा मुहासबा अल्लाह ताला की तरफ से मुश्किल में वाक़ हो जाएंगे, बंदे तकलीफ में आ जाएंगे। नबी अलैहिस्सलाम के सामने जब इसका तज़किरा किया तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि बनू इसराइल ने जैसे कहा था वैसे न कहना, वैसे न कहो कि समिअना व असैना, कि हमने सुना और नाफरमानी की, ऐसे न कहना, बल्कि कहो समिअना व अताना, हमने सुन लिया, इताअत करेंगे, अल्लाह आसानी पैदा फरमाएगा, अल्लाह आसानी लाएगा। जब सहाबा ने इताअत कर ली, अल्लाह ने आसानी पैदा फरमाई। आसानी क्या थी? आसानी ये थी कि बंदा कभी भूल जाता है, गलती कर जाता है, तो अल्लाह ताला हमारा मुआखजा न करना, ला तुआखिदना इन नसीना औ अख्ताना, कभी हमसे भूल हो जाए, कभी गलती हो जाए तो हमारा मुआखजा न करना, हमारी पकड़ न करना। अल्लाह ताला वायदा करता है कि बंदों ने जब दुआ किया कद फाल, मैंने ऐसे ही किया, मुआखजा नहीं करूंगा, मुआखजा नहीं करूंगा। और नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, बंदा किसी नेकी का इरादा करता है तो अल्लाह ताला उस पर अजर देते हैं, सवाब देते हैं। कितनी नेकियों का? 10 नेकियों से लेकर 700 गुना नेकियों तक, 10 नेकियों से लेकर 700 गुना नेकियों तक। और अगर कोई बंदा बुराई का इरादा करता है, बुराई का इरादा करता है लेकिन बुराई नहीं किया तो अल्लाह ताला बुराई नहीं लिखेगा। अगर बुराई का इरादा करने के बाद तर्क कर देता है, बाज आता है तो अल्लाह ताला नेकी लिखेगा। लेकिन अगर कोई बंदा बुराई का इरादा करने के बाद बुराई कर लेता है तो सिर्फ एक गलती लिखी जाती है, एक गुना तहरीर किया जाता है। मेरे दोस्तों, ये अल्लाह का फजल है, अल्लाह का एहसान। और इसी हदीस में नबी अलैहिस्सलाम को एक और बशारत सुनाई गई मेराज के मौके पर। बशारत क्या है कि अगर कोई बंदा इस उम्मत का इस हाल में इंतकाल कर जाता है कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं किया था तो अल्लाह ताला उसके कबीरा गुनाहों को माफ कर देते हैं। इस हाल में इंतकाल कर जाए, अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं किया था, तौहीद पर बरकरार था, तो अल्लाह ताला उसके कबीरा गुनाहों को माफ कर देते हैं। ये बशारत दी गई, सुनाई गई मेराज के मौके पर। मेरे दोस्तों, आप अंदाजा लगाएं, तौहीद पर बरकरार रहना सबसे बड़ी नेकी, सबसे बड़ी अच्छाई। अगर कोई बंदा तौहीद पर है तो वो अल्लाह की बड़ी इबादत में, नमाज से बड़ी इबादत, जकात से बड़ी इबादत, हज से बड़ी इबादत, कि कोई बंदा तौहीद पर कायम रहे, सबसे बड़ी नेकी, इससे बढ़कर कोई और नेकी नहीं हो सकती। और जब ये नेकी बंदे के पास आ जाए, अल्लाह सारे गुनाह माफ कर देता है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस है, तवील हदीस। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अबू हुरैरा बशारत दे दो उम्मत के अवराद को। बशारत क्या है, खुशखबरी क्या है? यकीन के साथ कोई बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह अदा करता है, यानी तौहीद पर कायम रहता है यकीन दिल के साथ, तो अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल करेगा। और भी रिवायतें नबी अलैहिस्सलाम की कि अगर कोई बंदा शक न करते हुए ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करता है, अल्लाह जहन्नम से बचा लेता है और जन्नत में दाखिल करता है। बहुत बड़ी नेकी, तौहीद की नेकी। इस नेकी को समझने की जरूरत है। और अगर कोई बंदा तौहीद पर मर जाता है तो गोया के वो नेकी में, अल्लाह की इबादत में दुनिया से रुखसत हो रहा है, दुनिया से जा रहा है। लिहाजा इस नेकी की हिफाजत बंदे को करनी चाहिए और शिर्क से अपने आप को बचाना चाहिए। रब्बे करीम से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को तौहीद पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जब तक बाकी रखे, तौहीद और ईमान पर बाकी रखे, मौत दे तो अल्लाह तौहीद पर मौत अता फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।